यात्रीगण कृपया ध्यान दें, आप इस समय यात्रा कर रहे हैं दिल्ली मेट्रो की उसी ऐतिहासिक ट्रेन में जिसका परिचालन पहली बार आज ही के दिन ठीक 22 साल पहले 25 दिसंबर 2002 को हुआ था। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, आप इस समय यात्रा कर रहे हैं दिल्ली मेट्रो की उसी ऐतिहासिक ट्रेन में जिसका परिचालन पहली बार आज ही के दिन ठीक 22 साल पहले 25 दिसंबर 2002 को हुआ था।